अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर से होंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैं मौजूद हूँ वज़ीराबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन पे और ये आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त जो है ना मौसम हो रहा है और बारिश लगी हुई है। और तो आज दोस्तों मेरा ट्रैवल है 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस से वज़ीराबाद से लेकर कराची तक काफ़ी लॉन्ग ट्रैवल है। तो ट्रेन आने वाली है, जैसे ट्रेन आती है फिर आपको अबोर्ड करके बाकी ट्रैवल जो है ना दिखाते हैं। जी दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये पाकिस्तान एक्सप्रेस से पहले एक ट्रेन आई है 13 अप अवाम एक्सप्रेस है। ये ZCU 20 लोकोमोटिव इसके लीड है। दोस्तों तकरीबन 20 मिनट लेट 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस वज़ीराबाद जंक्शन पर पहुंच रही है। 8039 लोकोमोटिव रेट पे HPU और HPU जो है ना मेरे फेवरेट लोकोमोटिव है। बाकी 19 नंबर मेरा कोच है, तो देखते हैं 19 नंबर कोच कहाँ पे आता है हमारा। मेरे ख्याल से सबसे लास्ट में होगा। तकरीबन दोस्तों 5 मिनट का ख़राब करके ट्रेन हमारी निकल चुकी है वज़ीराबाद जंक्शन से 10:10 पर। दोस्तों इस ट्रेन को चूज़ करने का मकसद ये है कि 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस और रहमान मोहम्मद स्पेशल ऐसी ट्रेनें हैं जो वज़ीराबाद से डाइवर्ट हो जाती हैं वज़ीराबाद आने वाले ब्रांच लाइन पर। तो आज बारिश भी हो रही है और आपको ब्रांच लाइन का जो है ट्रैवल दिखाते हैं। तो ट्रैवल तो काफ़ी लंबा है कराची तक, लेकिन यह है कि इसमें आपको ब्रांच लाइन भी देखने को मिलेगी इंशाल्लाह। दोस्तों इस तरह अलविदा कह दिया वज़ीराबाद जंक्शन को 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस में। दोस्तों देख सकते हैं डाइवर्ट हो रही है वज़ीराबाद आने वाली ब्रांच लाइन को। यार गुजरत की बैर के गाले में बाकी ये दोस्तों देख सकते हैं निकल पड़ी है। आप घर देख सकते हैं।
देख सकते हैं कितनी स्लोली ट्रेन यहाँ से क्रॉस हो रही है पानी की वजह से। पानी बहुत ज़्यादा ट्रैक्स पे। ये वैसे लग रहा है जैसे सलवा बना हुआ है। ये दोस्तों 7:47 अपने हमाम बाबा खड़ी है। तकरीबन दोस्तों 5 मिनट स्टॉप करके वज़ीराबाद जंक्शन से ट्रेन रवाना, वज़ीराबाद कह रहा हूँ, हाफिज़ाबाद रेलवे स्टेशन से ट्रेन रवाना हो चुकी है। काफ़ी फ्लडी यहाँ पे जो है ना सीन बना हुआ है। ये दोस्तों कितना मेरा हाफिज़ाबाद रेलवे स्टेशन का शेड कह रहा हूँ, हाँ जी शेड ही हो गया है शाम की जगह। और ये वेटिंग हॉल सामने बना हुआ है। और ये कि यहाँ पे बड़ी प्यारी जगह, ये डाउन करने के लिए यहाँ से जो है ना मैनुअल इस्तेमाल होता है ये चीज़। सिग्नल अप डाउन के लिए पानी। ये दोस्तों हाफिज़ाबाद रेलवे स्टेशन तो यही जाके हमारी ट्रेन है, लेकिन ये सामने न्यूज़ रिपोर्टर भी आए हुए हैं और ये भी जो है ना यही डिस्कवर कर रहे हैं कि ट्रेन पानी से गुजर रही है। और सारी बात है फ्लडेड जगह, यहाँ से स्लोली ट्रेन पास शुरू करेगी। देखते हैं कि आगे कहाँ तक हमें पानी देखने को मिलता है फ्लड का, और कितना भी मिलता है। अल्लाह खैर करे कि फ्लड भी अच्छे नहीं होते। हाफिज़ाबाद से जैसे ट्रेन निकली है तो ट्रेन में अच्छी खासी स्पीड पकड़ी है। और इसी बात के हाफिज़ाबाद से आगे हमें तो देखने को मिलती है। अभी मज़ीद आगे देखते हैं कि जो मिलेगी हैं पीछे ब्रिज से 12 मिलेगा। HVU का स्मोक देते हैं आप, बहुत धुआं कर रही है। तकरीबन 12:25 पे ट्रेन हमारी सांगला हिल जंक्शन पे पहुंची थी और 12:28 यानी कि 3 मिनट बाद जाना बात करेंगे सांगला हिल जंक्शन से। और सांगला हिल को जंक्शन कहने की वजह यह है कि यहाँ से एक तो ये लाइन गुजरती है जो वज़ीराबाद आने वाली ब्रांच लाइन है। उसके बाद दूसरी ब्रांच लाइन यहाँ से निकलती है जो लाहौर की तरफ जाती है, तो इसलिए इसको जंक्शन का नाम दिया गया है। दोनों सिस्टर ट्रेन का साथ है।
5:52 पे 2 मिनट का स्टॉप करने के बाद शर्जुमरा जंक्शन रेलवे स्टेशन से हमारी ट्रेन बाहर कर दी है। और ये शर्जुमरा जंक्शन रेलवे स्टेशन की बिल्डिंग आप देख सकते हैं। तो ये दोस्तों फैसलाबाद में मैंने कहा कि खाना खा लें। ये घर से पुलाव है और ऊपर रोस्ट है चिकन। तो ये घर वालों ने बना के दिया, मैंने कहा कि चलें इसको खाते हैं। अभी बैठ के ना ला के ये दोस्तों फैसलाबाद पे खड़ी है हमारी 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस। और इधर बिल्टी का माल लोड हो रहा है और इधर कोचेज़ लगने लगे हैं आगे की तरफ मज़ीद, जो यहाँ से लगते हैं अटैच होते हैं। और लोकोमोटिव भी, लोकोमोटिव तो नहीं देखा जाएगा आगे जाके क्योंकि स्टिक के सहारे चल रहा हूँ मैं, तो इतना स्पीडली से आगे नहीं जाया जाएगा। यहीं से खड़े होकर जो ना देखते हैं, कुछ टाइम फिर चलते हैं ट्रेन के अंदर। बाकी दोस्तों ये मेरी 19 नंबर कोच है जो कि सबसे एंड पे है। दोस्तों फैसलाबाद तक पहुँचते हमारी ट्रेन तकरीबन अपना टाइम कवर कर लिया था, लेकिन अभी आपको पता है जैसे फैसलाबाद से आधा घंटे का स्टॉप है और वो करके निकली। अभी 26 मिनट सिर्फ हमारी ट्रेन लेट है पाकिस्तान एक्सप्रेस, सिर्फ और सिर्फ 26 मिनट। ये रोड इंशाल्लाह उम्मीद है कवर कर देगी जब आज ट्रेन अच्छी जा रही है। मेरी उम्मीद फैसलाबाद तक पहुँचते की दफ़ा घंटा 1.5 घंटा लेट हो जाती है। ये ताज़ा फल लगे हैं, काम नहीं चाहिए। मौसम देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त हो रहा है, बारिश का सीन हो रहा है। ये बिल्डिंग है एंट्रेंस की। ये सैलानी का यहाँ पे पानी का फिल्टर लगा हुआ है। ये फैसलाबाद बैठने वाली जगह है, यहाँ पे और अभी आएगा गोजरा पे स्टॉप करेंगे।
करेंगी तोबा टेक्सिंग पे। यहाँ पे बादल हो रहे हैं, अल्लाह करे कि आगे हमें बारिश मिल जाए दोबारा। ये दोस्तों तोबा टेक्सिंग पे हमारी ट्रेन पहुँच चुकी है और यहाँ पे एक ट्रेन खड़ी है, आई थिंक सो शाह हुसैन एक्सप्रेस है। ये 222 के साथ है। दोस्तों जैसे हमारी ट्रेन यहाँ पे रुकी है और ये ट्रेन जो है ना चलना शुरू हो गई है। शाह हुसैन एक्सप्रेस। दोस्तों शोरकोट से डिपार्ट कर गई है ट्रेन। 3 जो है ना 40 मिनट पे यहाँ पे ट्रेन ने अराइवल किया था और तकरीबन 5 मिनट जो है ना स्टॉप करने के बाद डिपार्ट कर गई है 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस। सामने मुसाफिर खाना है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से टांगियाँ वाला किला शेखपुरा जंग सदर मलक वाल के लिए गाड़ी बदली जा सकती है। शोरकोट कैंट
स्टॉप करेगी खानेवाल जंक्शन से। डिपार्टिंग फ्रॉम अब्दुल हकीम रेलवे स्टेशन एंड नेक्स्ट स्टेशन इज़ खानेवाल 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस। खानेवाल पहुंच गया, लेकिन एक मसला दरपेश जो आ रहा है बार बार, वो ये है कि रेलवे स्टेशन से काफ़ी दूर आउटर पे जो है ना ब्रेक अप्लाई हो जाती हैं। बिल्कुल स्लो स्लो ही आप देख सकते हैं ट्रेन जा रही है और अभी स्टेशन कितना दूर है, यानी कि जो टाइम से पहुंचती है वो भी जो है ना मतलब कि टाइम थोड़ा जा मतलब कि थोड़ा सा हो जाता है, डिले हो जाता है। जी दोस्तों, तकरीबन 4:36 पे हमारी ट्रेन खानेवाल जंक्शन पे पहुँच बना रही है। आप देख सकते हैं आगे डब्बा पे इधर ही स्टॉप हो जाएगा। ये दोस्तों हमारी ट्रेन 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस खड़ी है खानेवाल पे, और वो सामने क्या GMU 308207 और NLC लोकोमोटिव एक मौजूद है खानेवाल जंक्शन। दोस्तों तकरीबन 5 मिनट ट्रेन हमारे यहाँ पे खड़ी रही है, खानेवाल जंक्शन पे वो डिपार्ट कर गई है। मुख्तसर सा एक स्टॉप किया यहाँ पे। अब आगे मुल्तान पे भी इसी तरह एक मुख्तसर स्टॉप करेगी। और दोस्तों अगर ब्रांच लाइन की बात करें तो वो यहाँ पे आके ख़त्म हो जाती है, उसकी कहानी ख़त्म। अब हम आ गए मेन लाइन पे, खानेवाल से कराची तक जो है ना या मेन लाइन जो है ना हमारी ट्रेन सफ़र करेगी। तो बाकी आप ट्रैवल एंजॉय करें। खानेवाल जंक्शन से निकल चुके हैं और ये सामने आप लोकोमोटिव की लाइट देख सकते हैं। एक ट्रेन मौजूद है यहाँ पे, तो देखते हैं अभी ये कौन सी ट्रेन है। ZCU 30 लोकोमोटिव इसके साथ 6304। दोस्तों
19 मिनट मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन पे हम पहुँच गए हैं। और इससे पीछे जो हमें बारिश मिली है देखने को क्या ही ज़बरदस्त नज़ारा था। और ये सामने मुल्तान की लोको शेड है। और देखते हैं अभी कौन से प्लेटफॉर्म पे जाया जा रहा है हमें। वो दोस्तों सामने PH 28316 लोकोमोटिव मौजूद है। चलें दोस्तों नीचे उतरते हैं और अपने दोस्त को मिलते हैं जो हमारे सब्सक्राइबर आए हैं। मुल्तान छावनी। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी लास्ट कोच और यहाँ पे आगे ट्रेन रुकी है। तो जी दोस्तों ये हमारे सब्सक्राइबर सजाद भाई आ चुके हैं। किधर रह गए हो? वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक है। ये क्या तकल्लुफ़ किया यार? बस मेरी बेटी है। नहीं यार, पहले अब इसको संभाले। तो ये दोस्तों मेरे साथ सजाद भाई हैं और सजाद भाई से बात करते हैं। ये सजाद भाई क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक। आप सुनाए रियान भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा तो आप आज कैसे इधर मौजूद हैं? बस आपने बताया है कि मैं कराची जा रहा हूँ, हाँ मैंने पोस्ट किया था यूट्यूब पे भी। तो इस हवाले से आपसे मुलाकात करनी थी। चलें सही हो गया। और चैनल कौन सा आजकल चला रहे हैं आप? आजकल चैनल रेल रोड पाकिस्तान के नाम से मेरा चैनल है। रेल रोड पाकिस्तान। चलें दोस्तों इनका चैनल है रेल रोड पाकिस्तान, उसको ज़रूर विज़िट कीजिएगा, मैं मेंशन भी कर दूँगा। तो बाकी ये तकल्लुफ़ किया भाई ने, ये चीज़ें ले आए दोस्तों। आप देख सकते हैं सजाद भाई कोल्ड ड्रिंक, पानी और ये चना, चिकन और चावल बड़े ज़बरदस्त हैं ये। तो चलें ये खाते हैं। यार देखिए आई बात है ज़बरदस्त। ये दोस्तों मैं खाना वाना खा के फुल हो गया। सजाद भाई खाना ले गए थे, क्या ही कमाल का ज़बरदस्त मज़ा आ गया, फुल हो गया मैं। अभी मुझे लगता नहीं कि रात को खाने की नीड होगी। दोस्तों तकरीबन 20 मिनट का स्टॉप करके हमारी ट्रेन यहाँ से रवाना हो रही है मुल्तान से। सजाद भाई आए थे मेरे सब्सक्राइबर और बहुत ही अच्छे बंदे हैं, बहुत ही अच्छे इंसान हैं। काफ़ी दूर से आए थे, वो बता रहे थे किसी गाँव से आए थे और काफ़ी टाइम पहले वो पहुँच गए हुए थे, मेरा वेट कर रहे थे। तो अल्लाह का शुक्र है ट्रेन भी टाइम पे है, सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट लेट थी ट्रेन। तो मैं उनसे मिल गया हूँ और खाना वाना ले गए थे वो। तो काफ़ी हैवी सिस्टम हो गया, मुझे नीड नहीं लग रही कि रात के टाइम खाना पड़ेगा मुझे कुछ। बाकी ये आप देख सकते हैं डिपार्चर मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन से 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस का।